नमस्कार दोस्तों, इस प्रोग्राम में बात करने जा रहे हैं फेरम फॉस दवा के लिए। ये फेरम फॉस जो है इसको ध्यान में रखना है, ये किस किस जगह पर काम आएगी। बहुत अच्छी दवा है और ये घर पे हमेशा रखी जानी चाहिए। फास्फेट ऑफ आयरन से बिचूड़ बनता है। बायोकेमिक चिकित्सा में एकोनाइट के समान सब तरह के प्रदाहों और ज्वर की पहली अवस्था में भी इसका व्यवहार होता है। प्रदाहित स्थान में रक्त संचय आरंभ होने पर इससे उतना फायदा नहीं होता। रक्तहीन, कमजोर, सफेद जिन्हें एकाएक प्रदाहिक रोग उत्पन्न हो जाते हैं, उनके लिए यह बहुत लाभदायक दवा है। हेमामेलिस की तरह यह भी रक्त संचालक यंत्र पर अपनी क्रिया प्रकट करती है। प्रदाहिक रोग, सब तरह के प्रदाहिक रोग में जैसे वात, गठिया वात, निमोनिया, सर्दी लग जाना, खांसी, फोड़ा, यकृत, प्रदाह, छाती और माथे में रक्त की अधिकता। सारांश यह है कि प्रदाह की पहली अवस्था में तथा किसी भी स्थान पर जब रक्त जमा रहता है और रक्त संचय आरंभ नहीं होता, तब इस दवा से फायदा होता है। मुंह और आंखें लाल, माथे में रक्त की अधिकता, ज्वर, नाड़ी कोमल, तेज और पूर्ण, त्वचा गर्म और सूखी, प्यास, पसीना होने पर भी पीड़ा नहीं घटना, दर्द, प्रदाह की जगह लाल हो जाना इत्यादि लक्षणों में फेरम फॉस का व्यवहार करना चाहिए। हम लोग एकोनाइट और बेलाडोना को ही अधिक लाभदायक समझते हैं। ज्वर में जब एकोनाइट चरित्रगत लक्षण, छटपटी, मृत्यु भय इत्यादि नहीं रहते और साथ ही जेलसीमियम का अत्यंत अभिभूत भाव, कमजोरी और निस्तेज भाव भी नहीं रहता, उस समय दोनों दवाओं के मध्यवर्ती लक्षणों में फेरम फॉस फायदा करती है। फेरम फॉस बुखार के लिए हमेशा रखना चाहिए घर में। कुछ फेरम और कुछ फास्फोरस के मिश्र लक्षण रहने पर भी फेरम फॉस फायदा करती है। यही कारण है कि स्लैस्मिक झिल्ली के स्त्राव में खून के छींटे, पानी यानी बलगम के साथ खून के छींटे रहने पर फेरम फॉस ज्यादा फायदा करती है। श्वास यंत्र की सभी बीमारियों में यह दवा एकोनाइट और ब्रानिया के मिश्रित लक्षणों में लाभदायक है। फेरम फॉस के रक्त स्त्राव लाल और पतला रहता है, इसके थक्के बिल्कुल नहीं रहते। इसमें पेशाब की बीमारी, बच्चों को बुखार और उसके साथ ही पेशाब बंद, मूत्राशय के नए प्रदाह या उत्तेजना की वजह से हर वक्त पेशाब करने की इच्छा, पेशाब हो जाने पर दर्द घट जाना, खून का पेशाब। डॉक्टर मुसलल तथा अन्य चिकित्सक कहते हैं कि पेशाब रोकने वाली पेशी की कमजोरी की वजह से पेशाब रोकने की शक्ति का न रहना और रोज बिछौने में पेशाब कर देने की बीमारी में भी कभी कभी इस दवा से फायदा होता है। स्त्री रोग, बाएं डिंबकोश में स्नायुविक दर्द, बाधक पीड़ा और उसके साथ सिर दर्द, लगातार पेशाब का वेग बना रहना, नितंब की हड्डी में दर्द इत्यादि में इस दवा से विशेष लाभ होता है। ज्वर, इस बात को सभी चिकित्सक स्वीकार करेंगे कि अन्य दवाओं की तुलना में चिकित्सा जगत में ज्वर में एकोनाइट की बहुत ही कम जरूरत पड़ती है। कारण जब तक रोग एकोनाइट के अंतर्गत रहता है तब तक लोग असाधारणतः डकार बुलाते ही नहीं। जब हमें रोगी देखने के लिए बुलाया जाता है तब अक्सर एकोनाइट की अवस्था बीत जाती है। यानी डॉक्टर कहना है कि एकोनाइट की स्थिति में आदमी जल्दी दवा लेने नहीं जाता, हल्का फुल्का अपना झेलता रहता है, उस समय उसको एकोनाइट की जरूरत रहती है। एकोनाइट हमने बनाया है वीडियो, और एकोनाइट में तो मैंने कहा जैसे ही तकलीफ हो वैसे एकोनाइट लेना है, और थोड़ा देर बीत जाने पर एकोनाइट की अवस्था निकल जाती है। रोग की चाहे जितनी भी प्रारंभिक अवस्था में हम क्यों न बुलाने जाएं, तब तक एकोनाइट की अवस्था नहीं रहती। ऐसी अवस्था में क्या प्रयोग करना उचित है? एकोनाइट की ठीक बात की दवा है फेरम फॉस। बुखार में भी बताया है कि एकोनाइट दें, एकोनाइट से ना आराम मिले तो फेरम फॉस दें। तो एकोनाइट तो एकदम प्रारंभिक लक्षण में, एकोनाइट के बाद फेरम फॉस की दवा है। तो प्राय सेकेंड स्टेज पर ही आदमी दवा शुरू करता है, फर्स्ट स्टेज तो ऐसे ही झेल जाता है। इसलिए फेरम फॉस का प्रयोग करना चाहिए। फेरम फॉस का प्रयोग बताए गए लक्षण तथा एकोनाइट में भी बताया है। कट जाना, शरीर का कोई स्थान कट जाने पर उस कटी जगह पर फेरम फॉस 2x का बिचूड़ बुरक कर बांध देने से रक्तस्राव बंद हो जाता है और चोट वाली जगह कभी पकती नहीं। कान में पीप, 3x विचूर्ण कान में डालने से कान का
पीप बहना बंद हो जाता है। अगर किसी को कान बहता है तो उसको 3x पोटेंसी की टेबलेट पीस करके कान में डाल देनी चाहिए। 3x का विचूर्ण भी आता है, ट्राइचुरेशन पाउडर में भी आएगा, उसको कान में डाल देने से कान बहना बंद हो जाएगा। अतिसार और आमाशय, पानी जैसे पतले दस्त और कै होना, इसी तरह के लगातार कै दस्त होकर आंख मुंह बैठ जाना, रोगी का आंखें नटेर कर बढ़ा रहना और साथ ही प्यास, हरकत, चौंकना इत्यादि लक्षण रहे और आमाशय के दस्त के साथ खून के छींटे रहे और थोड़ा थोड़ा खून का दस्त हो, पेचिश की ऐंठन न रहे तो इसमें फायदा रहेगा, इस दवा से फायदा होगा। हैजा, बच्चा अधमुनी आंखों से बेहोश सा पड़ा रहे और उसके साथ ही प्यास रहे तो फेरम फास्ट फायदा करती है। इसकी 6 पोटेंसी 30 पोटेंसी भी यूज की जाती है और 12x से 30x की शक्ति भी यूज की जाती है। तो दोस्तों हमने कहा फेरम फास्ट के विषय में बात कर लें, बहुत जरूरी दवा है, इसको घर में हमेशा रखना चाहिए, खास करके 6 या 30 पोटेंसी में। तो कभी भी बुखार वगैरह की स्थिति होती है तो इसको तुरंत दे सकते हैं। तो ये हमने कहा फेरम फास्ट के विषय में बात करें। शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।